टीम की जरूरत पड़ेगी मगर। टीम की जिम्मेदारी हमारी, हम लाएंगे, लेकिन लौंडे से धागा नहीं लाऊंगा, पहले बता रही हूँ। है भी लौंडे लेके आ रही हूँ, 2 मिनट रुके रहो। खड़े क्यों हो, चलो, खून सवार है लड़कों के ऊपर। पता मैटर क्या है? इन आटू झाटुओं से क्या करवा लेगा बे तू? आटू चाटू बता रहा हूँ इन्हें, 28 का